हेलो दोस्तों, आजकल जब भी आप किसी को फोन लगाओ तो कोरोना की डायलर टोन आपको सुनाई देती है। सोचो अगर ऐसे ही बीवी के लिए होती तो क्या होता। पत्नी के साथ पूरा देश लड़ रहा है, लेकिन याद रहे हमें सिर्फ पत्नी से लड़ना है, उसके पूरे मायके से नहीं। उनके साथ भेदभाव ना करें, उनकी देखभाल करें। पत्नी से बचने में जो हमारी ढाल है, जैसे साला, साली, साड़ू भाई, उसकी सहेलियां, इन सबसे सही व्यवहार करें। इन योद्धाओं की करो देखभाल तो पत्नी से जीतोगे हर हाल। अधिक जानकारी के लिए ससुराल हेल्पलाइन नंबर या लैंडलाइन नंबर पर संपर्क करें। गृहस्थी मंत्रालय द्वारा पति हित में जारी।